दोस्तों, प्रकृति हमारी माँ है और एक माँ की तरह ही वह हमें सिर्फ लाड प्यार ही नहीं देती बल्कि ज़रूरी सबक सिखाती है। वरना किसने सोचा था कि एक छोटा सा वायरस जिसका कुल वजन पूरी दुनिया में 2 ग्राम से भी कम है, बड़े बड़े हवाई जहाज़ों और रेलगाड़ियों को भी रोक देगा। किसने सोचा था कि रात दिन भागदौड़ करने वाले लोग महीनों घर से काम करेंगे। लेकिन अब वक्त बदल रहा है। बाजार में रौनकें लौट रही हैं, सड़कों पर गाड़ियां लौट रही हैं और इन सब के साथ जुटा हुआ है ज्यादा माइलेज देने वाला ब्लेजो एक्स। वैसे तो किसी भी देश की इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी या लाइफलाइन उसका रोड ट्रांसपोर्टेशन होता है। ब्लेजो एक्स ट्रक रेंज जो आता है 28 टन से 55 टन GVW तक, महिंद्रा का पेटेंटेड mPOWER fuelsmart इंजन, एडवांस्ड BS6 आफ्टर ट्रीटमेंट सिस्टम, दमदार एग्रीगेट्स, आरामदायक कैबिन और बेजोड़ सेफ्टी फीचर्स, कार्गो बॉडी लेंथ ऑप्शंस और फीचर्स, स्मार्ट IMAX टेलीमैटिक्स टेक्नोलॉजी, मन की शांति सुनिश्चित करने वाली 6 साल और 6 लाख किलोमीटर ट्रांसफरेबल वारंटी और लोएस्ट TCO, भरोसे को अटूट बनाती सर्विस और स्पेयर्स गारंटी और आपकी हर चिंता को कवर करती mCover, mAश्रय, mTrust सुविधाएं। महिंद्रा के BS6 ट्रक्स भी अपने कस्टमर्स के लिए एक सकारात्मक बदलाव साबित होते रहे हैं, क्योंकि सिर्फ महिंद्रा ट्रक्स ही थे जिसमें BS6 आने के बावजूद भी कम से कम बदलाव हुए। यानी महिंद्रा BS6 ट्रक्स में लगभग 90% पार्ट्स BS4 ट्रक्स के ही हैं और उसी सर्विस और स्पेयर्स की गारंटी के साथ। इसलिए तो हमारे कस्टमर्स ने सिर्फ बिजनेस की चिंता की, BS6 की नहीं। आइए अब जानते हैं कैसे ये ट्रक्स हैं कस्टमर्स के लिए बेहद फायदेमंद। शुरू से ही महिंद्रा ट्रक एंड बस हमेशा ऐसे प्रोडक्ट्स लाए हैं जिसमें कस्टमर्स का प्रॉफिट, प्रॉस्पेरिटी और पीस ऑफ माइंड अश्योर्ड रहे। महिंद्रा ब्लेजो एक्स BS6 हॉलेज ट्रक रेंज में भी आपको मिलती है बेस्ट इन क्लास फ्यूल एफिशिएंसी। जी हाँ, इसके पेटेंटेड फ्यूल स्मार्ट टेक्नोलॉजी वाले 7.2 लीटर mPOWER इंजन ट्रक का हाई रिजर्व कैपेसिटी वाला बड़ा दिल है, जो बना है 12 साल से भी अधिक CRDE तजुर्बे के साथ, जो आपको देता है ज्यादा पावर टू वेट रेशियो। इसके फ्यूल स्मार्ट स्विचेस देते हैं माइलेज और पावर का बेमिसाल तालमेल, जो देता है जानदार परफॉर्मेंस। mPOWER इंजन आपको देता कम RPM पर भी बेहतर टॉर्क, जिससे आपको मिले कम समय में ज्यादा ट्रिप्स यानी ज्यादा कमाई। साथ ही BS6 रेंज में मौजूद प्रूवन बॉश आफ्टर ट्रीटमेंट सिस्टम आता है माइल्ड EGR के साथ, जो कि एडब्लू की कम खपत में मदद करता है, जिससे आपको मिलती है ज्यादा आमदनी। इसके साथ ही इस रेंज में आपको मिलती है IMAX टेलीमैटिक्स टेक्नोलॉजी की स्मार्ट वर्किंग। ये बिल्कुल आपके पर्सनल असिस्टेंट की तरह है, जो आपको समय समय पर ट्रक की जानकारी जैसे एक्यूरेट रीफिल, लाइव ट्रैकिंग, प्रिडिक्टिव व्हीकल हेल्थ मॉनिटरिंग, फ्यूल एफिशिएंसी एनालिसिस, थेफ्ट अलर्ट, फ्यूल कंजम्पशन, एडब्लू मॉनिटरिंग, ड्राइवर बिहेवियर और अन्य ऑटोमेटेड रिपोर्ट्स को मॉनिटर करने में मदद करता है। महिंद्रा अपनी मजबूती और विश्वसनीयता के लिए जाना जाता है। इसका बड़ा कारण है इसके दमदार और भरोसेमंद एग्रीगेट्स। साथ ही आप डेली चेक पॉइंट्स पर भी आसानी से पहुंच सकते हैं और आसानी से टिल्ट हो जाने वाले कैबिन की मदद से ऑयल, कूलेंट, बैटरी, डीजल, गियरबॉक्स को कभी भी चेक कर सकते हैं। महिंद्रा ने हमेशा वक्त से आगे की सोच रखी है, इसलिए हर मुमकिन बदलाव के लिए महिंद्रा ट्रक्स रहे हैं हमेशा से तैयार। महिंद्रा BS6 रेंज में मल्टी एक्सल विजिट ट्रक, टिपर्स और ट्रैक्टर ट्रेलर का रीइंफोर्स्ड 8.5 mm डेप्थ वाला चैसिस है। साथ ही इनमें मौजूद रेयर बेल क्रैंक सस्पेंशन देते हैं ट्रक को लंबी उम्र। महिंद्रा ट्रक में मौजूद टैग और पुशर लिफ्ट एक्सल टायर्स में घिसावट को कम करता है, चाहे लोड और रोड कैसा भी हो। इनके बेल क्रैंक सस्पेंशन से आपको अलग अलग तरह के लोड और परिस्थितियों में एडजस्ट करना आसान होता है। इनमें है 395 mm का बड़ा क्लच, जिसकी उम्र भी होती है ज़्यादा। इनका हेवी ड्यूटी ईटन गियरबॉक्स देता है ज़बरदस्त परफॉर्मेंस और आसान ड्राइविंग एक्सपीरियंस।
इन ट्रक्स में लगाया गया हैवी ड्यूटी फ्रंट एक्सल सालों साल कम मेंटेनेंस और बिना परेशानी के चलता है। मतलब हर सफर बने टेंशन फ्री, है ना दोस्तों। जहां तक पेलोड का सवाल है, ब्लेजो एक्स इस मामले में भी अव्वल है, और वो भी कई तरह की बॉडी लेंथ के साथ। महिंद्रा ब्लेजो एक्स BS6 रेंज में भी आपको मिलता है बेस्ट इन क्लास ड्राइवर इंफॉर्मेशन सिस्टम, जैसा कार्स में होता है। इसमें RPM, तापमान, स्पीड, फ्यूल लेवल्स, ब्रेक प्रेशर, ट्रिप किलोमीटर, माइलेज, बैटरी वोल्टेज, सर्विस रिमाइंडर जैसी सारी जानकारियां आसानी से मिल जाती हैं। मतलब स्टाइल में भी आगे और परफॉर्मेंस में भी, है ना दोस्तों। ज़्यादा सुरक्षा, ज़्यादा आराम, ज़्यादा ट्रिप्स और ज़्यादा प्रॉफिट तो मिलेगा ही, क्योंकि महिंद्रा BS6 रेंज में है सबसे बेहतर सेफ्टी और कंफर्ट। महिंद्रा ब्लेजो एक्स भारत के सबसे आरामदायक ट्रक्स में से एक है। इसे भारत की रोड और लोड कंडीशंस को ध्यान में रखकर बनाया गया है, और इसीलिए ये ड्राइवर के कंफर्ट को सबसे बेहतर समझता है। इसका कैबिन है एक 4 पॉइंट सस्पेंडेड कैबिन, जो ड्राइविंग को बनाता है बहुत आरामदायक। ये एक बहुत स्पेशियस कैबिन है। इसका टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग ड्राइवर को सुविधा अनुसार स्टीयरिंग एडजस्ट करने की आज़ादी देता है। इसमें 3 वे एडजस्टेबल सीट्स हैं और बेहतर बर्थ स्पेस भी है। तो दोस्तों, कुल मिलाकर महिंद्रा ब्लेजो एक्स BS6 ट्रक्स के ड्राइवर थके भी कम, स्टॉपेज भी ले कम और ट्रिप्स भी लगाएं ज़्यादा। साथ ही महिंद्रा ब्लेजो एक्स BS6 रेंज के सेफ्टी फीचर्स भी लाजवाब हैं। इन ट्रक्स में मौजूद हैं 10 बार प्रेशर वाले S-Cam एयर ब्रेक्स, जो हैं बेस्ट इन क्लास और बनाते हैं महिंद्रा BS6 ट्रक को सबसे ज़्यादा भरोसेमंद। डंके की चोट पे दी जाने वाली सर्विसेज और स्पेयर्स की गारंटी अब 6 साल या 6 लाख किलोमीटर की ट्रांसफरेबल वारंटी से सर्विस खर्च में यकीनन कमी आती है। हर महिंद्रा BS6 ट्रक या बस के साथ एक बेस्ट इन क्लास AMC स्क्रीन भी दी गई है, जिसे आपकी सभी ट्रक मेंटेनेंस और बिजनेस की ज़रूरतों के अनुसार डिज़ाइन किया गया है। इसकी मदद से आप ट्रक के रख रखाव की चिंता से बचे रहेंगे और बिजनेस पर ज़्यादा ध्यान दे पाएंगे। हुई ना मन की शांति सुनिश्चित दोस्तों। इसके अलावा महिंद्रा आश्रय चैसिस लिंक ड्राइवर इंश्योरेंस और mPOWER इंश्योरेंस कैशलेस और जीरो डेप्रिसिएशन सेटलमेंट आपको सुरक्षित रखे किसी अनहोनी की स्थिति में, और M ट्रस्ट जो आपको मदद करे बेहतर रीसेल वैल्यू दिलाने में। ये तो ऐसा है जैसे महिंद्रा आपके पक्के दोस्त की तरह हो, जो आपकी हर चिंता का हल ढूंढ निकाले, है ना। महिंद्रा ने हाल ही में ब्लेजो X49 मल्टी एक्सल रिजिड ट्रक यानी 16 व्हील रिजिड ट्रक को लॉन्च किया है। ये 6 एक्सल ट्रक है, जो कि आता है पुशर और टैग लिफ्ट एक्सल के साथ। इसमें मिले 3 GVW पॉइंट्स, ताकि आप लोड के हिसाब से इसे 14 चक्का या 12 चक्के की तरह भी यूज कर सकते हैं। तो मिले ना आपको 3 अलग अलग ट्रक एक ही ट्रक में। इसलिए चुनिए महिंद्रा ब्लेजो एक्स BS6 रेंज में से अपना भरोसेमंद साथी, और बस बिजनेस की चिंता कीजिए, BS6 की नहीं।